हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। ये देखिए मेरा ड्रैगन फ्रूट का प्लांट है, लेकिन आज मैंने प्लांट दिखाने के लिए नहीं, इस पे फर्स्ट टाइम फ्रूट बना है वो मैं आपको दिखाऊंगी। और ये करीबन 2 साल का मेरा प्लांट है। और देखिए ये ब्रांच नहीं है, ये फ्रूट बना है। यहाँ पे एक ही है और अभी नहीं बने हैं। आगे अगर इस पे और बनते हैं तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये तो मुझे काफ़ी खुशी हो रही है कि पहली बार इस पे ड्रैगन फ्रूट प्लांट के ऊपर फ्रूट आ गया है। राधे राधे।